कहते हैं एक इंसान के लिए सबसे अहम अगर कुछ है तो वो उसकी जान है। जान है तो जहान है और जान से बढ़कर कुछ भी नहीं। लेकिन एक कड़वी सच्चाई ये भी है कि हिंदुस्तान में हुक्मरानों के लिए एक जान की कीमत शायद शून्य यानी कुछ भी नहीं। यह हम यूं ही नहीं कह रहे। सिस्टम की लापरवाही से आए दिन हमारे देश में लोग अपनी जान गंवाते हैं, लेकिन उसकी सुध लेने वाला कोई नहीं और ना ही कोई जवाबदेह है। बड़ा सवाल है कि ऐसा क्यों? बीते कुछ वक्त में मध्य प्रदेश में करीब 20 बच्चों की जान चली गई। वजह बनी कफ सिरप। मतलब मार्केट में कफ सिरप के नाम पर जहर बेची जा रही और सिस्टम कुंभकर्णी नींद में सोया रहा। कफ सिरप से बच्चों की मौतों की शुरुआत छिंदवाड़ा और बैतूल जिलों से हुई थी, जहां एक के बाद एक कई बच्चों की जान चली। बाद में राजस्थान में भी ऐसी कई घटनाएं सामने आई। पीड़ित बच्चों को उल्टी, बुखार, पेशाब में तकलीफ जैसे लक्षण हुए। मेडिकल जांच में यह बात सामने आई कि बच्चों की किडनी पूरी तरीके से फेल हो गई थी। सभी मृत बच्चों की उम्र 2 से 5 साल के बीच थी। जांच में सामने आया कि बच्चों के शरीर में डाइथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा पाई गई, जो बेहद जहरीला रसायन है। यही रसायन 2022 में गाम्बिया और 2023 में उज्बेकिस्तान में भारतीय दवाओं से जुड़ी मौतों का कारण बना था। श्री सन फार्मा, जो तमिलनाडु में स्थित है, आरोप उस पर है कि उसने ग्लिसरॉल के स्थान पर डाइथिलीन ग्लाइकॉल का उपयोग किया और बिना किसी परीक्षण किए सिरप के कई बैच मध्य प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र में भेज दिए। अब जरा सोचिए सिस्टम कितना लापरवाह है। इसीलिए मैंने शुरू में ही कहा था कि एक जान की कीमत इनकी नजरों में कुछ भी नहीं। मामले की गंभीरता को देखते हुए केंद्र और राज्य सरकार ने मिलकर संयुक्त जांच टीम का गठन किया। अब तक की जो कार्रवाई की गई है उसमें श्री सन फार्मा के मालिक की गिरफ्तारी हो चुकी है। 2 मेडिसिन कंट्रोलर और एक उप निदेशक को निलंबित किया गया है। स्टेट ड्रग कंट्रोलर का तबादला कर दिया गया है। छिंदवाड़ा के डॉक्टर प्रवीण सोनी को लापरवाही और गलत दवा लिखने के आरोप में जेल भेज दिया गया है। लेकिन किसी के पास इस सवाल का जवाब नहीं है कि उस परिवार का क्या, जिसके घर का चिराग बुझ गया। वहीं जांच अधिकारी का कहना है कि यह केवल लापरवाही नहीं है, बल्कि एक गंभीर आपराधिक मामला है। यदि सिद्ध हुआ कि कंपनी ने जानबूझकर जहरीला केमिकल उपयोग किया है, तो आरोपियों पर गैर इरादतन हत्या का केस भी दर्ज हो। आपको बता दें कि भारत में प्रतिबंधित या फिर मिलावटी कफ सिरप बेचना एक गंभीर आपराधिक मामला है। औषधि एवं प्रशासन सामग्री अधिनियम 1940 की धारा 27A के तहत यदि कोई भी व्यक्ति मिलावटी दवा देकर किसी की मृत्यु का कारण बनता है तो उसे कम से कम 10 साल या फिर आजीवन कारावास की सजा हो सकती है। भारतीय न्याय संहिता में भी यह प्रावधान है कि मिलावटी दवाई बेचने के दोषी पाए जाने पर 1 साल तक की जेल हो सकती है। तो इंतजार इसी बात का है कि जिन परिवारों के घर के चिराग बुझे हैं उन्हें पूरा न्याय। जय हिंद, जय भारत।